हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्स करूंगा एक हैंड रोटरी टूल का। दोस्तों, इस टूल बॉक्स को मैंने अमेज़ॉन से परचेस किया है। अगर आपको भी इसे परचेस करना है तो वीडियो के नीचे इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इसे ईज़िली परचेस कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो टूल बॉक्स है इसे आप इज़िली अपने कोई भी क्राफ्ट के काम में यूज़ कर सकते हैं और इससे आप आसानी से कटिंग, इनग्रेविंग, पॉलिशिंग, सैंडिंग, ड्रिलिंग जैसे बहुत सारे काम को आप इससे इजीली कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो मशीन है, ये मशीन बहुत कॉम्पैक्ट आता है, बहुत छोटे साइज का आता है। आप इसे इजीली कहीं भी कैरी करके लेके जा सकते हैं। और दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो मशीन है ये 135 वाट का है। और दोस्तों, ये 8000 आरपीएम से लेकर 35000 आरपीएम तक रन करता है। तो चलिए दोस्तों, इसे हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एक प्लास्टिक का बॉक्स मिलता है जिसे आप इजीली कहीं भी कैरी करके लेके जा सकते हैं। और इसके साथ दोस्तों हमें कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिलते हैं, इसे हम लोग देख लेंगे बाद में। और दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस टूल बॉक्स के साथ आपको जितने एसेसरीज मिलते हैं इसके बारे में इस मैनुअल में आपको बताया जाता है। तो दोस्तों, इसका जो यूज़ है बहुत इजी है, आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों, ये जो रोटरी ड्रिल मशीन है इसका जो शाफ्ट है ये 100% कॉपर का है। और दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके एसेसरीज़ में आपको 3 मंथ की वारंटी मिलती है और आपको रोटरी ड्रिल मशीन में 6 मंथ की वारंटी मिलती है। तो दोस्तों, इसे अभी हम लोग साइड कर देते हैं और इसका जो बॉक्स है इसे ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले जो इसका लॉक है दोस्तों, इसे स्लाइड करके ईजिली हम लोग ओपन कर देंगे। और इसे ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको बहुत सारे एसेसरीज़ और रोटरी ड्रिल मशीन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले मैं आपको रोटरी ड्रिल मशीन के बारे में बता देता हूं। दोस्तों, देखने में ये बहुत छोटा है, आप देख सकते हैं, लेकिन इसका जो पावर है दोस्तों ये बहुत ज़्यादा है। और दोस्तों, इसका जो अंदर का आर्मेचर है ये प्योर कॉपर का बना हुआ है। और दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसे आप इजीली ऑन ऑफ कर सकते हैं और इसे आप अपने घर के 220 सप्लाई के साथ इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, इस रोटरी टूल के साथ आपको एक फ्लेक्सिबल शाफ्ट मिलता है। इस शाफ्ट को आप इजीली मशीन के साथ कनेक्ट करके आप कोई भी काम को और भी आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके मैं सारे एसेसरीज को आपको दिखा देता हूँ।